फिर से ब्रीद इन, ब्रीद इन, ब्रीद इन, आउट। बहुत बढ़िया, आउट। This is a chiropractic adjustment video by Dr. Varun Duggal. The link related to the video is given in description. If you are new to this channel, then please like, comment, subscribe and press the bell icon. Now enjoy the video. Dr. Varun Duggal. ब्रीद इन, ब्रीद इन, ब्रीद इन, ब्रीद आउट, ब्रीद आउट। फिर से ब्रीद इन, ब्रीद इन, ब्रीद इन, ब्रीद आउट। खोल लिया, ब्रीद इन, ब्रीद आउट, ब्रीद आउट। आप देख सकते हैं किस तरह से मैम ऐसे करेंगे। ब्रीद इन, ब्रीद इन, ब्रीद इन, ब्रीद आउट। स्टर्नम का थ्रस्ट देंगे मैम। ब्रीद इन, ब्रीद आउट, ब्रीद आउट, ब्रीद आउट, ब्रीद आउट। ऐसे खड़े हुए। देखिए अब मैं अगर मैम का आपको कर्वेचर दिखाऊं तो इनका जो काइफोटिक कर्व है वो पूरा तरह से अंदर चला गया है मैम का। और स्पाइन पूरी मैम की देखिए, अगर आप पूरी स्पाइन अंदर चले गई है। और अगर आगे से दिखाएं मैम की हम आपको, तो ये देखिए आप मैम का एक शोल्डर ऊपर है, एक शोल्डर नीचे है। क्लेविकल्स अगर आप देखेंगे मैम की, तो एक क्लेविकल अप है, एक क्लेविकल मैम की डाउन हुई हुई है। और एक बारी मैम को सिटिंग पोजिशन, मैम एक बारी आप बैठिए प्लीज, ऐसे दोनों लेग्स नीचे। हाँ, अभी मैम का नेक का रेंज ऑफ मोशन देखते हैं, कौन सी तरफ को ज्यादा है, कौन सी तरफ को। मैम एक बार आप ऐसे नेक झुकाइए, इस तरफ को घुमाइए जरा, इस तरफ को घुमाइए। आप देख सकते हैं राइट की रेंज ऑफ मोशन थोड़ी कंपैरेटिवली ज्यादा है लेफ्ट के। देखिए लेफ्ट में रिस्ट्रिक्शन है, राइट जो है नेक पूरी तरह से जा रही है। क्योंकि घंटों बैठती हैं लैपटॉप पे, तो कहीं ना कहीं इनको ये सारा नेक में, बैक में सारे इशू क्रिएट हो रहे हैं। और अभी मैम बता रही थी मुझे सर में भी काफी दर्द रहती है, तो ये मैम को काफी ज्यादा प्रॉब्लम आ रही है। तो यही हम आपको रिक्वेस्ट करेंगे, अगर आप काम कर रहे हैं जरूर एक स्पोर्ट्स खेलिए। अगर डेली नहीं खेल सकते, एटलीस्ट संडे वाले दिन जाइए, आप जिस दिन आपका ऑफ हो उस दिन जरूर एक स्पोर्ट्स खेलिए। कोई भी स्पोर्ट्स जो आपको पसंद है, क्रिकेट, फुटबॉल, कोई भी स्पोर्ट्स आप जरूर खेलिए। तो सबसे पहले स्टार्ट करने के लिए मैम का थोड़ा सा पहले हम स्किन रिलीज कर लेते हैं, क्योंकि स्किन पेशेंट की बहुत ज्यादा टाइट हो जाती है। तो सबसे पहले हम थोड़ा सा स्किन थ्रस्ट करेंगे मैम का इस तरह से। देखिए पूरा स्टिफ है मैम का स्पाइन, अगर देखें ये देखिए पूरा स्टिफ। तो लेग थ्रस्ट से शुरू करते हैं, क्योंकि लेग में बहुत ज़्यादा परेशानी है मैम को। मैम ब्रीद इन, ब्रीद आउट। बहुत बढ़िया। अभी इस लेग को मैम की थोड़ी सी रिलीज करेंगे। मैम ब्रीद इन, ब्रीद आउट। मैम ब्रीद इन अगेन, ब्रीद आउट। वेरी गुड। अगेन ब्रीद इन मैम, ब्रीद आउट। को रिलीज करते हैं, ये ASI है और रिब्स हम रिलीज करेंगे ऐसे। बहुत स्टिफ बॉडी हो रही है, क्रैकिंग साउंड बहुत अच्छी आ रही है, क्योंकि बॉडी इतनी स्टिफ है, काफी स्ट्रेन है, जितना लंबा बैठना पड़ता है इनको, उसको काफी ज्यादा बॉडी स्टिफ हो रही है। अभी हम थोड़ा सा नेक चेक करते हैं। हम थोड़ा सा नेक का चेक करते हैं, ऊपर वाला मन का C1 C2 थोड़ा सा आउट लग रहा है मुझे। हाँ मैम ब्रीद इन, ब्रीद आउट। फिर से मैम ब्रीद इन, ब्रीद आउट। अगेन मैम ब्रीद इन, ब्रीद आउट। बहुत बढ़िया। ये वाली लेग थोड़ी सी मैम आपकी लंबी है, जब चल रही है तो इस पे वजन नहीं आ रहा है। बेंड योर एंकल, वेरी नाइस मैम। हाँ, दोनों लेग्स खोल लिया। ब्रीद इन, ब्रीद आउट, ब्रीद आउट। फिर से मैम दोनों घुटने खोलिए। हम प्यूबिस का थ्रस्ट दे रहे हैं पेशेंट को, आप देख सकते हैं किस तरह से मैम ऐसे करेंगे। ब्रीद इन, ब्रीद इन, ब्रीद इन, ब्रीद आउट। ब्रीद इन, या ब्रीद आउट, ब्रीद आउट, ब्रीद आउट। अभी मैम आप करवट लीजिए मेरी तरफ को, थोड़ा सा मेरी तरफ को करवट लीजिए जी। थोड़ा सा आगे आ जाइए मैम। इस नी को आप बेंड करिए मैम, ऐसे। ये वाला हाथ उठाइए, ऐसे पकड़िए, फेस थोड़ा सा इधर। ब्रीद इन, ब्रीद आउट। बहुत बढ़िया। अब उस तरफ पाएगा, ऐसे पकड़िए, फेस थोड़ा सा इधर को मैम। या मैम ब्रीद इन, ब्रीद आउट, ब्रीद आउट, ब्रीद आउट। वेरी गुड। एक थ्रस्ट और देंगे। ब्रीद इन,
ब्रीथ आउट। ठीक है मैम, कंफर्टेबल है? काफी चेस्ट में भी पेन रहती है इनको। अब स्टर्नम का थ्रस्ट देंगे मैम। ब्रीथ इन, ब्रीथ आउट, ब्रीथ आउट, ब्रीथ आउट, ब्रीथ आउट। एक और देंगे मैम। ब्रीथ इन, ब्रीथ इन, ब्रीथ इन, ब्रीथ इन, ब्रीथ आउट, ब्रीथ आउट। मैम आपने पीछे नहीं आना, बॉडी लीन करनी है। एक बारी रुकिए, पहले मैं हाथ रखता हूँ, मेरे हाथ के ऊपर हाथ रखिए। ब्रीथ इन, ब्रीथ इन, ब्रीथ इन, ब्रीथ इन, ब्रीथ इन, ब्रीथ आउट, ब्रीथ आउट, ब्रीथ आउट। हम लोग भी चाहते हैं कि वो इंडिया में सोल्यूशन लेके आए हम लोग, कि पेशेंट को एंटीबायोटिक्स ना खाने पड़े, प्रॉब्लम्स ना हो। तो अभी ये मैंने मैम का 3 साइनसेस ओपन कर दिए हैं। अभी मैं कायरोप्रैक्टिक ट्रीटमेंट में मैम को थोड़ा सा थ्रस्टिंग करूँगा, और अभी आपको दिखाता हूँ थ्रस्टिंग करके। हाँ, ये मेरे पास टॉवल है मैम, थोड़ा सा हेड उठाओ बस। अभी इसके अंदर हम लोग, मैम एक लंबा सांस लो। ये मैं कायरोप्रैक्टिक ट्रीटमेंट का इस्तेमाल कर रहा हूँ साथ साथ में। और इसके साथ में साइनस के अंदर मैं C1 वर्टिब्रा मैम का रिलीज करूँगा। C1 वर्टिब्रा बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये बिल्कुल स्कल के साथ में लगा होता है, तो हम इसको भी रिलीज करेंगे। हाँ, बहुत बढ़िया। Thank you for watching the video. If you want to watch more such videos, then please subscribe to my channel. Thank you.